जो बेवकूफ है वो खड़ा हो जाए। तुम बेवकूफ हो? नहीं मैम, आप अकेले खड़ी थी तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। तुझे देख के ना मुझे उसकी याद आ गई, अपने डस्टबिन की। मैं सुबह से कूड़ा जेब में ले घूम रहा, समझ नहीं आता कहाँ फेंकू। ये ले, ये ले। मीनाक्षी मैं बता रहा हूँ, लोग होते। क्या हुआ? अरे यार चेस्ट में थोड़ा दर्द हो रहा है, डॉक्टर को फोन लगाना जरा। इसका पासवर्ड क्या है? Oh my God! नहीं नहीं रहने दे, अभी ठीक लग रहा है मुझे। नहीं मैं लगाती हूँ। नहीं रहने। लड़कियां इतनी खूबसूरत क्यों होती हो? क्योंकि खुदा ने हमें अपने हाथों से बनाया है। कह तो ऐसे रही हो जैसे हमें ठेके के मजदूरों से बनवाया हो। What? मोहतरमा आप कौन है? अरे कर ली तो शादी हुई, अपनी बीवी से मजाक। हाँ इतना मेकअप थोप लिए थे आप? अपनों ने लूटा गैरों में कहा दम था, मेरी किश्ती डूबी वहां जहां पानी कम था। गया कई को कश्ती डूबेगा, पानी नहीं है तो गए कई को, तुम उधर चल। ओए राहुल तू? ये मेरी बहन है और मैंने इसे बताया कि तू मेरे कॉलेज की मुंह बोली बहन है, इसलिए तू चुप रही हो, वरना घर पे बता देगी। मैं इससे बात करके आता हूँ, ठीक है? कौन है ये लड़की? अरे मैंने तुझे बताया था ना मेरी बहन ये वही है, और मैंने इसके सामने बोला कि तू मेरे कॉलेज की मुंह बोली बहन है, इसलिए तू इसके सामने चुप रही हो। What is the time? 12:35 12:35 12:35 और डॉली